जो आप तस्वीरें देख रहे हैं ये दिल्ली के चिड़ियाघर की है, जहां पर एक शख्स शेर के बाड़े में कूद गया। गनीमत ये रही कि वो शेर के सामने बैठ गया और शेर ने उसे कुछ नहीं कहा। जैसे ही वहां के सुरक्षा कर्मियों को पता लगा, सुरक्षाकर्मी वहां पहुंचे और उसे सुरक्षित बेड़े से बाहर निकाल लिया। आप ये जो तस्वीरें हैं एक्सपोज इंडिया 24 पर देख रहे हैं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी दें।